हेलो भाई, अस्सलाम वालेकुम। यार मैं रात में आया था शॉप से बर्ड को देखने। एक बर्ड केज से निकल गया, कितने आराम से बैठी हुई अब माशाल्लाह से। देखिए बिल्कुल घोंसला बना के बैठी हुई। तो मैं जस्ट अभी अभी आया था, लाइट भी ऑफ नहीं करी। देखिए घोंसला बना के बैठी है, बिल्कुल अड्डा जमा के। इसको पकड़ते हैं फिर दिखाता हूँ आपको। देखेंगे ये हाफ साइडेड फिशर है। तो ये देखेंगे घोंसला बना के बैठी हुई थी और इसने केज खोला दरवाज़ा और ऊपर यहाँ पर घोंसला बना के बैठी। सब गिरा दिया, सारे बीज फैला दिए। चलो अब इसको छोड़ते हैं अंदर। चल भाई, हाँ जा अंदर जाके बैठ। रोशनी अंधेरा हो रहा है काफ़ी।